ये देखिए जी GLI को साउंड प्रॉब्लम है। खोले था कवर खोल, इसका साउंड प्रॉब्लम है। अभी इसको चेक किया जाएगा कि इसको क्या है। ये साउंड की वजह से एवरेज भी नहीं देती ना गाड़ी, इसलिए इसकी एवरेज साउंड का ख्याल रखा जाएगा। तो क्या कर रहे हैं, स्टार्ट करो जरा साजिया ना, स्टार्ट करके ना रेस उत्थे देनी जिथे आवाज़ आती उन्नी हल्की हल्की। स्टार्ट करो। ये साउंड है इसका। चल टैपर कवर खोल ले लो। अंकल जी हुण सानू थोड़ी देर तुसीं दाओगे ना, बस अगे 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 देखो, बस सही है। ये देखें जी टैपर कवर हमने खोल लिया। अभी इसको करेंगे कि क्या करती है ये गाड़ी। आगे पीछे पीछे आगे पीछे दूसरे पासे। बस ये इसको कोयलें लगा रहे हैं हम इसको स्टार्ट करने के लिए। इसको स्टार्ट करके देखेंगे ये क्या है। स्टार्ट करो फिर इनू, स्टार्ट करो। चलो बंद कर दो, मारो जी स्लो मारो। फिर मारो। बंद करो, मारो फिर। बंद करो जी। हमने इसकी टैमक प्लेट खोल ली है जी। 12:30 आज पटवारी साहब भी हमें टाइम दे रहे हैं माशाल्लाह। सिलिकॉन बहुत दबा रही है, सिलिकॉन बहुत ज़्यादा लगी हुई है गाड़ी को। चलो चकड़ा। ये देखें जी इसके हमने टैपर बना लिए हैं। और आज जो है ना इसकी के हमने टैमक प्लेट जो खोली है ये इसलिए खोली है कि इसको मोटा गैस्केट डाल दिया है। और जो चैन है ये किसी ने मोटा इस इंजन किया है इसका, और उसने ना इसको मोटा गैस्केट डाल दिया। ये आप देख सकते हैं, ये इसको मोटे वाला गैस्केट डला हुआ है और उसकी वजह से ये चैन एडजस्ट नहीं हो रही थी और टैपट इसके आउट कर दिया उसने। अभी इसके हमने टैमक खोला है, टैपट किए हैं इस गाड़ी के। ये आप देख सकते हैं सारी चीज़ें खुली पड़ी हैं। और अभी इसके हमने टैपट बना लिए हैं। ये देखें हमने
इसको ना खोलियाँ चेंज कर करके इसके टैपट बना लिए माशाल्लाह। अभी फिट करेंगे और इसको स्टार्ट करके आपको दिखाएंगे। ये देखें, ये हमने टैपट बना लिए हैं माशाल्लाह। अभी फिट कर रहे हैं इसको। ये भी टैपट बना रहे हैं इसके माशाल्लाह, बना लिए हमने। अभी टैपट कवर लगा रहे हैं, उस्ताद लड़का वाटर बॉडी लगा रहा है इसको, और अभी फिट हो जाएगी। फिर आपको ये भी आपको हम गाड़ी जो है ना टैपर बनाए हैं इसके स्टार्ट करके दिखाते हैं आपको। इंशाल्लाह अभी गाड़ी बिल्कुल 0 मीटर की तरह चलेगी। ये आप देख सकते हैं हमारी गाड़ी है ना, जो इसकी आवाज़ जो माशाल्लाह बिल्कुल जैसे नई गाड़ी होती है ऐसे हो जाएगी। अभी बेल्ट ठीक रहा है, बेल्ट का बेल्ट लगातार सही है। कोट लगा, ये बेल्ट हमने ढीला किया है, इसका गाड़ी बिल्कुल VIP हो गई जैसे चाहिए। ਤਾਂ ਸਹੀ ਨੂੰ ਸੱਦ ਰਿਹਾ ਸੀ ਅੱਗੇ ਆਇਆ ਉਹ ਆ ਵੀ ਆ ਰਿਹਾ ਤੇ ਮੈਂ ਵੀ ਆਇਆ। ਕਿੱਥੇ ਆ ਉਹ? ਸੱਦਿਆ नहीं सी? चलो चलो अभी इसका थर्मोस्टेट वाल डालेंगे जी। वाल नहीं है इस गाड़ी में, वो इंजन बनाने वाले बंदे ने वाल डाला ही नहीं, अभी और नया डालेंगे इसमें। तो ला एयर फिल्टर, ये भी एयर फिल्टर डालने लगे हैं जी। ये जी माशाल्लाह हम गाड़ी जो है ना जिसके टैपर बनाए हैं वो गाड़ी टेस्ट करने के लिए निकले हैं माशाल्लाह। अभी रोड पे इसको चलाएंगे और इसका जो है ना चेक किया जाएगा कि ये कैसे चलती है। तो अभी आप हमारे साथ साथ रहिएगा, आपको दिखाते रहेंगे कि यह गाड़ी कैसे चलती है। अभी इसका हमने टैपर बनाए हैं, साउंडलेस किया है इसको, और इसमें फ्यूल पंप जो है ना ये चेंज किया है। इसको हमने एक्सियो वाला जापानी गाड़ी का फ्यूल पंप लगाया है, इसका अपना तो नहीं है हमारे पास। तो ये हमारा शहर भी दुनियापुर है, छोटा सा शहर है। ये आप देखें माशाल्लाह VIP चल रही है। कितना अंकल जी गाड़ी कितना हो गई हूँ? ठीक माशाल्लाह। हाँ चलो माशाल्लाह, तो खुश होना चाहिए जी। ये माशाल्लाह जी हम दुनियापुर की तरफ वापस जा रहे हैं। तो ये मेरे अंकल जो हैं ना, ये माशाल्लाह अभी गाड़ी की चलाने के बाद मुतमैन हो गए। अभी फिर पूछते हैं अंकल जी कितना हो गई गाड़ी? हाँ जी माशाल्लाह उस्ताद ने बहुत अच्छी बना दी और सही तरीके नाल, कोई ऐसा मतलब भी पुर्जे भी नहीं पाए, सेटिंग वगैरह करके माशाल्लाह बेहतरीन बना दी। खुद उत्ते गड्डी ते बैठ के उत्ते गड्डी बना दी है ना। इज्जत देवे अल्लाह पाक, जिंदगी लंबी देवे। आमीन जी आमीन। बुजुर्ग बंदे दुआ कर दिया करो, जिंदगी देवे अल्लाह को, ईमान वाली। ये देखें जी माशाल्लाह हमारा शहर आने लगा है। और हमारी सी ये छोटी सी हमारी जो वीडियो है ना, ये आपको अगर पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, और हमें अगली वीडियो तक इजाज़त दें। अल्लाह हाफ़िज़।